हेलो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारा आइडिया का सिम, अगर हमारे सिम के अंदर जो आइडिया का सिम होता है हमारा, उसमें अगर हमें साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करते हैं। जैसे कि कोई बोल रहा है तो आवाज़ झुरझुरा रही है, और भी कई तरीके की प्रॉब्लम होती हैं, जैसे कॉलिंग पर हम करने लग गए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सोल्व कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जैसे ही आप जाएंगे उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे यहाँ पर मिलेगा आपको ऐप्स, तो ऐप्स को खोल लेना है। जैसे ही आप ऐप्स को खोलेंगे उसके बाद यहाँ पर नीचे आइएगा और फ़ोन में चले जाइएगा। उसके बाद यहाँ पर फोर्स स्टॉप करिएगा और स्टोरेज में जाइएगा, डेटा क्लियर कर दीजिएगा। उसके बाद परमिशंस को खोलिएगा तो यहाँ पर आपको एक तो माइक्रोफोन की परमिशंस अलाउ कर देनी है और एक स्टोरेज की, और बाकी भी कर दीजिएगा, आपकी इच्छा है। उसके बाद आपको बैक आना है और यहाँ पर सेलुलर नेटवर्क पे चले जाना है। सेलुलर नेटवर्क पे जाने के बाद यहाँ पर मिलेगी आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स, इसको क्लिक करना है और यहाँ पर इसको रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद बैक आना है और यहाँ पर नेटवर्क ऑपरेटर्स पर चले जाना है। नेटवर्क ऑपरेटर्स पर जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको चूज़ ऑटोमेटिकली पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर आपके जो नेटवर्क है ऑन रजिस्टर हो जाएंगे। उसके बाद गाइस आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ अपने मोबाइल को एक दफ़े बंद करना है और खोलना है। उसके बाद जो आपको ये प्रॉब्लम आ रही है वो फिर नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, लाइक करने के बाद हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।